स्टेयर वाला थोड़ा हिस्सा अभी रहता है, वो जमील वगैरह कर रहे हैं काम। बाकी सिग्नेचर्स हो गए, शटरिंग वगैरह सारी हो गई, बाकी सारी चीज़ें। अभी डिज़ाइन एलिमेंट प्रोजेक्शन वगैरह भी मैं उमर से डिस्कस कर लेता हूँ। मशीन रेडी है, सीमेंट हमारा मैपल आ गया, क्रश रेडी है, प्लेटफॉर्म लग गया। इंशाल्लाह 2-3 घंटे की भराई है सारी। बस ये थोड़ा सा अपना तसल्ली अंदर वाला काम जो है ना, थोड़ा बहुत शटरिंग का, थोड़ा बहुत दूसरा कर लें। और ये बीम बना हुआ है जी, जो पीछे हमारे बाथ का है, बाथ वाली शटरिंग का थोड़ा काम रहता है, ये बीम उधर रखेंगे। और इसके अलावा स्टील प्लेट शटरिंग सारी।